अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ सोट और मेथी के लड्डू। तो मेरे ये चावल है जो 1 किलो है, इसको अच्छे से मैं धो करके सुखा ली हूँ। तो चावल को हम अच्छे से भून लेते हैं, इसे अच्छे से सुनहरा होने तक, और लो फ्लेम में हमें इसे भूनना है, बिना तेल दिए ऐसे ही भूनना है हमें। तो लड्डू बनाने के लिए हम निकाल लेते हैं गुड़, और इधर मेरे सोट है, ये मेथी के दाने हैं, ये सारे तीनों चीज़ें, इन सबको मैं लड्डू में यूज़ करूँगी। तो इधर देखिए हमारे चावल भी अच्छे से भून चुके हैं। तो चावल हमारे लगता है कुछ और थोड़ा सा और भूनना है, इसे और थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करें ताकि अच्छे से क्रंचीनेस हो और थोड़ी सी अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो देखिए हमारे चावल अच्छे से भून चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हमें चावल को भूनना है सुनहरा होने तक, इससे अच्छे लड्डू बनता है। इसी तरह से आप बनाइएगा सर्दियों के मौसम में। देखिए हमारे चावल कैसे चटक रहे हैं, इसी तरह से आप बनाइएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सर्दियों के मौसम में सोट और मेथी के लड्डू को ज़रूर ट्राई करिए घर पर, एकदम नई रेसिपी है और इससे सर्दी खांसी जुकाम नहीं होता है। तो इधर मेरे सोट भी देखिए मैंने कूट ली हूँ, आप चाहे तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो इसी कढ़ाई में मैं मेथी को भून लूँगी थोड़ा सा, कलर चेंज आने तक। उसके बाद फिर हम इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे। जब भी बनाना हो मेथी और सोट के लड्डू तो इसी तरह से बनाइएगा। तो मेरे मेथी भून चुकी है, अब इसी कढ़ाई में डालूँगी पानी और गुड़ को मैं तोड़ी नहीं, अगर आप चाहे तो तोड़ करके भी डाल सकते हैं, पर मुझे तोड़ना पसंद नहीं था इसलिए मैंने तोड़ी। तो देखिए मेरे चावल भी अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं और मैं मेथी और सोट को भी इसी में अच्छे से ग्राइंड कर ली हूँ। तो अच्छे से मेरे ये सारे मिक्स हो गए हैं, महीने एकदम बारीक पीस ली हूँ। तो हमारे गुड़ भी अच्छे से देखिए मेल्ट हो गए हैं, अभी भी थोड़े थोड़े बाकी है, उसको भी अच्छे से पिघलने देते हैं और हम एक तार की चाशनी बनाएंगे। इस तरह से आप बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, लड्डू आपके अच्छे बनेंगे। तो देखिए हमारे चाशनी भी कंप्लीट हो चुके हैं, अब हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए एक तार की चाशनी बनी है, ज़्यादा नहीं। अब हम इसी में गैस को बंद कर देंगे और फिर अपने मिक्सर को डालेंगे। तो हमारी चाशनी कंप्लीट हो गई है, अब इसे अपने मिक्सर को डालेंगे, थोड़े थोड़े करके डालना है, ज़्यादा नहीं, और इसे चलाते भी जाना है। इस तरह से बना करके आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आप चाहे तो पेड़े के आकार का भी बना सकते हैं, मैं गोल गोल लड्डू बना रही हूँ क्योंकि लड्डू ही इसका बनता है। सर्दियों के लिए ये रामबाण इलाज है। इसी तरह से बनाइए आप सोट और मेथी के लड्डू। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो देखिए हमें सारे मिक्सर को इसमें डाल दी हूँ, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो देखिए अच्छे से हमारे ये मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी अपने 1 चम्मच सरसों का तेल, ज़्यादा नहीं डालना है, 1 चम्मच डालना है, और इसे भी इसी में मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहे तो चाशनी में भी डाल सकते हैं, मैं बाद में ही यूज़ की हूँ। ठीक है, तो हमारे सारे पूरे अच्छे से मिक्स हो गए हैं चावल का मिक्स गुड़ में। तो अब हम इसे लड्डू बना लेते हैं हाथों से। देखिए इस तरह से बनाना है, ये गरम गरम है, इसे थोड़ा सा मतलब उतार के ही पानी लगा करके हाथों में और जल्दी जल्दी इसके लड्डू बनाना, वरना ये ठंडा हो जाने से ये लड्डू नहीं बनेगा। तो इस तरह से आप ज़रूर बना करके ट्राई करिए। तो देखिए हमारे सारे लड्डू बनकर कंप्लीट हो चुके हैं, ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब मन करे तब आप इसे खा सकते हैं। मेथी और सोट के लड्डू झटपट बनकर तैयार।